इस सूखी जगह में बारिश होने वाली है। बंदर के पास बहुत सारी बंजर जमीन होती है। अब बंदर सब समझ जाता है। सबसे पहले बंदर ट्रैक्टर से जमीन को फसल उगाने लायक बनाता है। बंदर पूरे खेत में ट्रैक्टर चलाकर जमीन को खोदता और भुरभुरी करता है। अब बंदर बीज बोने वाली मशीन से पूरी जमीन में मशीन चलाकर बीज बोता है। अब बस बारिश आने का इंतजार था। बंदर अब अपनी झोपड़ी में चला जाता है। अब बारिश होती है और कुछ ही दिनों में बंदर की फसल उगने लगती है। अब बंदर फसल काटने की मशीन लाता है और सारी फसल काटकर एक ट्रक में भर देता है। अब बंदर ट्रक को मार्केट में ले जाकर बेचता है और ढेर सारा पैसा कमाता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया